यूके में तूफानी बर्फबारी और बारिश ने हर तरफ तबाही मचा दी। दरियाओं के मुंह खुल गए, पानी घरों में दाखिल हो गया। मुतद्दिद स्कूलों को बंद, एयरपोर्ट, मोटरवेज, नेशनल हाईवेज को बंद कर दिया गया। अभी तक 2 अफराद हलाक, जबकि 100 से ज्यादा लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया। हुकूमत ने स्कूलों को बंद करके वलदैन को प्रॉपरली घरों में रहने की हिदायत कर दी। तमाम इमदादी इदारों को हाई अलर्ट करके यूके को आफत ज़दा करार दे दिया गया है। आगे मजीद क्या होगा? मेट ऑफिस ने क्या जरूरी हिदायत जारी रखी हैं ताकि लोग अपनी जिंदगियां महफूज बना सकें। आज की इस वीडियो में तमाम ऑफिशियल तफसीलात मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। दोस्तों, यूके में तारीखी बर्फबारी ने हर तरफ तबाही मचा रखी है। हर तरफ पानी ही पानी है। बहुत से दरियाओं का पानी ओवरफ्लो होकर आबादियों में दाखिल हो चुका है। यूके का सीवरेज सिस्टम पूरी तरह फेल हो चुका है। गाड़ियां पानी में डूब चुकी हैं। मुतअद्दिद घरों में पानी दाखिल होने से एक शख्स अभी तक हलाक हो चुका है, जबकि जाइलम सीकर होटल में पानी दाखिल होने और रेस्क्यू की कार्रवाइयों में अभी तक 500 लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है। मुतअद्दिद अफराद पानी में ताहाल फंसे हैं। इसी तरह हुकूमत ने सैकड़ों स्कूल पूरे यूके में बंद करने का ऐलान कर दिया है, जिसकी बड़ी वजह हर तरफ बर्फबारी है, जो कि बच्चों बड़ों सबके लिए खतरनाक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर ऐसे कौन से स्कूल्स हैं, तालीमी इदारे हैं जो कि यूके ने बंद कर दिए हैं। और अचानक स्कूल बंद होने से बच्चों की तालीम का ज़िया दूसरी जानिब है, जबकि बिजली की बंदिश, गैस की जो लोड शेडिंग है, उससे लोगों को शदीद परेशानी का सामना है। हुकूमत ने पूरी मुफस्सिल फहरिस्त जारी की है कि कौन से स्कूल इस तूफानी सूरत हाल में बंद रहेंगे। वो मैं लिस्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूं। आप अपने अपने इलाकों के हवाले से देखें कि आपके बच्चों के स्कूल भी बंद हो चुके हैं। वो फहरिस्त आपके सामने है। दोस्तों, सबसे पहले स्कॉटलैंड एबरडीन शायर में दर्जनों स्कूल्स को बंद कर दिए गए। ये फहरिस्त आपके सामने चल रही है। बड़े वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि एक लंबी तादाद है जिसमें प्राइमरी और हाई स्कूल मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके हैं। मोरे जो नेक्स्ट डेस्टिनेशन है, इसमें भी दर्जनों स्कूलों को बंद कर दिया गया। इसी तरह हाईलैंड्स में आपके सामने पूरी फहरिस्त सामने हो चुकी है, इसमें भी स्कूलों को बंद कर दिया गया है। इंग्लैंड वेस्ट यॉर्कशायर ब्रेडफोर्ड में दर्जनों स्कूलों को बंद कर दिया गया, जिसका सिर्फ मकसद ये है कि बच्चों को इस शदीद सर्दी में बचाया जा सके। किकलीज में भी तमाम स्कूलों को बंद कर दिया गया है और पेरेंट्स को हिदायत की गई है कि बच्चों को बिल्कुल घरों से बाहर ना निकलने दें। और इसी तरह अगर दीगर इलाकों में देखें तो लीड्स में भी तमाम स्कूल बंद कर दिए गए हैं। इसी तरह वेकफील्ड में स्कूल्स बंद हो चुके हैं। इंग्लैंड लैंकाशायर बर्नले में भी स्कूल्स बंद हैं। शार्ले में स्कूल बंद हो चुके हैं। हैंडबर्न एंड रिपल वैली में भी स्कूल्स को ताले लग चुके हैं। पेंडल में स्कूल्स बंद हो चुके हैं। रोजेंडेल में भी स्कूलों को बंद कर दिया गया। इंग्लैंड काउंटी डुरहम में भी स्कूल्स को बंद कर दिया गया। इंग्लैंड नॉर्थ यॉर्कशायर में भी तालीमी इदारे बंद हो चुके हैं। इंग्लैंड चेस्टशायर, इंग्लैंड डर्बीशायर, वेल्स फ्लिंटशायर में भी स्कूलों को बंद कर दिया गया है। दोस्तों, बर्फबारी की तबाहकारियां यूके में जारी हैं और सबसे ज्यादा फजाई सफर बहुत ज्यादा मुतासिर हो रहा है। कई परवाजें जो कि मैनचेस्टर से हीथरो की जानिब जा रही थी, मुतअद्दिद फजा में चक्कर लगाने के बाद उनको वापस मैनचेस्टर की जानिब डाइवर्ट कर दिया गया है। यही सूरत हाल इंटरनेशनल परवाजों की है। सैकड़ों मुसाफिर एयरपोर्ट्स पर मौजूद हैं, क्यूज लग चुकी हैं, बड़ी तादाद में लोग हैं, लेकिन तैयारा टेक ऑफ नहीं हो पा रहा है, जिसकी सबसे बड़ी वजह रनवेज के ऊपर मौजूद बर्फबारी और उसके साथ आइस की फॉगिंग है, जिससे सूरत हाल खराब हो रही है। तमाम पायलट्स ने एविएशन को आगाह कर दिया है कि यूके के ऊपर फजाई सफर में शदीद मुश्किलात का सामना है, क्योंकि वो तमाम बर्फानी बादल जो कि इस वक्त यूके की फजाओं में बुलंद हैं, उसकी वजह से त्यारों की हद निगाह खासी कम हो चुकी है और कोई भी बड़ा हादसा रोनुमा हो सकता है। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए ब्रिटिश एविएशन ने यह फैसला किया है कि जब तक मेट ऑफिस सूरत हाल को क्लियर ना करे, त्यारों को टेक ऑफ ना करने दिया जाए और तमाम प्रिकॉशंस लिए जाएं ताकि मुसाफिरों की और तैयारों की सेफ्टी को यकीनी बनाया जा सके। अब वो तमाम लोग जो कि ट्रेन में सफर करना चाहते हैं विद इन यूके या यूके से यूरोप जाना चाहते हैं,
उनको भी मुश्किलात का सामना है। बसेस का जो सिस्टम है पूरी तरह कोलैप्स हो चुका है, मोटरवेज बंद हैं, नेशनल हाईवेज आधा आधा पानी में डूब चुका है, मुतअद्दिद अंडरपासेस पानी से भर चुके हैं। वो तमाम सीवरेज सिस्टम जो कि यूके का बड़ा हाई क्लास है वो भी पूरी तरह कोलैप्स कर चुका है। यूके हुकूमत के मुताबिक सीवरेज सिस्टम की जो सूरत हाल है वो खराब होने की बड़ी वजह दरियाओं का उबलता हुआ पानी है, क्योंकि वो ओवरफ्लो हो चुके हैं। उनका पानी अल्टीमेटली आबादियों में दाखिल हो रहा है, लोग मदद के लिए पुकार रहे हैं। यूके के वजीर आजम सर के स्टामर ने इस पूरी आफत ज़दा सूरत हाल को मेजर इंसिडेंट यानी कि आफत करार देकर तमाम इमदादी इदारों, पुलिस और फौज को हाई अलर्ट कर दिया है। इसी तरह हेल्पलाइन को एक्टिवेट कर दिया गया है। अभी तक की इतलात के मुताबिक 2000 से ज्यादा इमदादी कालें मौसूल हो चुकी हैं, जिसमें ज्यादातर लोग डिस्ट्रेस में हैं। उनके एक एक पोर्शन पानी में डूब चुका है। फर्नीचर, घरों का सामान, गाड़ियों का बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल होकर रह चुकी हैं। यूके में बसने वाले शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। दोस्तों, एक जानिब ये स्नो फॉलिंग और ये बारिश का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा, और दूसरी जानिब मेट ऑफिस ने नेक्स्ट ट्यूसडे तक ये पेशन गोई कर दी है कि ये बर्फबारी का सिलसिला जारी रहेगा, जिसमें मजीद शिद्दत आ सकती है, और इसी तरह बारिश का सिलसिला भी जारी रहेगा। उन्होंने वाजे कर दिया है कि वो तमाम लो लाइंग एरियाज जो कि या तो दरियाओं के करीब हैं या वहां पर नशेबी सिस्टम खराब हो चुका है, ऐसे लोग अपने इर्द गिर्द नजर रखें और फ्लड सूरत हाल में फौरी तौर पर रेस्क्यू इदारों से राब्ता करें। रेस्क्यू इदारे इस कदर बिजी हैं कि सिर्फ एक असाइलम सीकर होटल से 500 लोगों को रेस्क्यू किया है, क्योंकि इस होटल की पहली मंजिल पूरी तरह पानी में डूब चुकी थी। लोगों को कश्तियों का इस्तेमाल करके वहां से इवैक्यूएट किया गया, और यही सूरत हाल बहुत से स्कूलों की है जहां पर छुट्टी नहीं दी गई, बच्चों को बुलाया गया और उसके बाद वहां पर पानी दाखिल हो गया। बच्चों को स्कूल से घरों में जाने में भी शदीद मुश्किलात का सामना था, जिसके लिए रेस्क्यू हुकाम ने बड़े ट्रक्स का इस्तेमाल करके पानी में से रास्ता बना के बच्चों को रेस्क्यू किया है। दोस्तों, यूके हुकूमत ने मेजर इंसिडेंट डिक्लेयर करते हुए तमाम काउंसिल्स को हिदायत जारी कर दी है कि जितना भी स्टाफ है, सैनिटेशन का है, सीवरेज का है, इन तमाम की छुट्टियां मनसूख करके 24 आवर्स इनको हाजिर कर लिया जाए, और किसी भी किस्म की जो शॉर्टेज, चाहे वो इक्विपमेंट की है, लेबर की है, फौरी तौर पर सेंट्रल हुकूमत को बताया जाए ताकि लोगों की जिंदगियां बचाई जा सकें। दोस्तों, यूके में आइंदा आने वाले दिनों में भी ये आफत ज़दा सूरत हाल बरकरार रहने का अंदेशा है, लिहाजा आप लोग तमाम सबसे पहले अपनी सेफ्टी को यकीनी बनाएं। अपने घरों को, गाड़ियों को, कारोबार की जो सेफ्टी है उसके ऊपर भी नजर रखें, और हम भी दुआगो हैं कि अल्लाह पाक यूके में इस आफत को जल्द अज जल्द खत्म करें और शहरी जिंदगी दोबारा से बहाल हो सके। दोस्तों, हम इस सारी सूरत हाल पर नजर रखेंगे और आपको अपडेट करते रहेंगे। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और अगर आप भी ऐसी क्वालिटी फुटेजेस बनवाना चाहते हैं तो बिलाल प्रोडक्शन के नंबर पर जरूर राब्ता करें। वीजा, इमिग्रेशन और इनसे जुड़े दीगर मसाइल के हल के लिए देखते रहिए देश परदेश इमरान अस्कर के साथ।